हेलो दोस्तों, मैं आपके लिए लाया हूँ एक नई वीडियो। दोस्तों मैं आज आपके लिए लाया हूँ एक नई वीडियो। इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि आपकी ये लाइट, इमरजेंसी लाइट, अगर ये देखें आप चार्ज करते हैं और ये चार्ज नहीं होती और आपका सर्किट भी बिल्कुल सही है, अगर सर्किट में कोई फॉल्ट नहीं है, तो अब आप घर में आप क्या करेंगे। घर में जो आप कर सकते हैं वो मैं आपको बताऊंगा। देखें, सही दोस्तों, जब तक मैं वीडियो क्लोज करता हूँ और 15 से 20 मिनट इसको चार्ज होने के लिए छोड़ देता हूँ।